हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल एमजे स्टार एजुकेशन में। फ्रेंड्स, फाइनली आरआरबी चेन्नई के द्वारा भी जो है टाइपिंग स्टेटस का रिजल्ट जारी कर दिया है। अभी मैं हूँ आरआरबी चेन्नई के ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ और यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये लिंक एक्टिव की गई है, क्लिक हियर टू टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको कुछ इस प्रकार से एक पेज खुल जाएगा और इसके अंदर यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के जब आप लॉगिन करोगे आपको जो है कुछ इस प्रकार से पेज खुल जाएगा, जिसके अंदर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर, नाम और किस भाषा में आपने टाइपिंग की थी वो, और क्वालिफाई हो या नहीं वो यहाँ पे बताया जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ये है आरआरबी चेन्नई का, जहाँ पे यहाँ पे रोल नंबर दिया गया था, रजिस्ट्रेशन नंबर, कैंडिडेट का नाम और आरआरबी चेन्नई, और इन्होंने इंग्लिश में टाइपिंग किया था और इनका जो टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई हो चुका है जो यहाँ पे बता दिया है। तो आरआरबी चेन्नई और आरआरबी सिलीगुड़ी का जो है अभी जारी हो चुका है। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल एमजे स्टार एजुकेशन को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा ताकि इस प्रकार न्यू वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। आज के लिए इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।